वाह गुड मॉर्निंग। ये देखो दोस्तों, वाह ये देखो कितनी सारी गाड़ियां हैं। तो चलो आज इस ट्रैक्टर को हम निकालते हैं। ये देखो ट्रैक्टर आ गया। ये चलो ट्रैक्टर से चलें। ओ नो, ये कौन है? वाह एनिमल्स। तो चलो इनको आज जू में छोड़ कर आते हैं। ये देखो वाह, ये देखो कैमल, येलो कलर का कैमल है। वाह, इन सबका जू में छोड़ कर आएंगे। ये देखो रहीनो। तो चलो वाह, चलो दोस्तों बूम बूम बूम। ये देखो ट्रैक्टर अपना चल रहा है। नहीं नहीं नहीं, नहीं। अरे गड्ढे में गिर गया। ये देखो फंस गया। अब इसको बचाने के लिए कौन सी गाड़ी आएगी? तो चलो जेसीबी को बुलाते हैं। वाह दोस्तों, ये देखो अपनी जेसीबी। चलो जेसीबी से ये देखो इसको सही कर लेते हैं। चलो जेसीबी से ट्रैक्टर को बचाने चलते हैं। बूम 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 बूम। ये देखो वाह, ये देखो पहुंच गए हम ट्रैक्टर के पास। तो चलो जेसीबी को ऐसे करते हैं, ये यहाँ से फंसा कर। ये देखो जेसीबी अब इसको बचा लेगा। ये देखो वाह, ये देखो ट्रैक्टर ये बाहर आ गया। चलो अब ये ट्रैक्टर बाहर आ गया। ट्रैक्टर को साइड। अब जेसीबी से वाह, चलो उसके लिए पुल बनाते हैं, ब्रिज। ये देखो ब्रिज का सामान आ गया। चलो वाह, ये देखो चलो वाह। ये तो अब इसको ऐसे रखेंगे। ये देखो हमारा ब्रिज रेडी। अब इस पर से ट्रैक्टर चला जाएगा। वाह देखो, वाह। तो ये देखो हम लोग जू पहुंच गए हैं। चलो इनको जू उतार दें सबको। वाह, ये ओ कैमल गिर गया, उठाओ उसको। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। बूम।